So hi dear students, back with another human eye anatomy video. Let's start. Starting with the layers of eye, we have discussed the sclera and retina in the previous video. Now we'll discuss them in detail. So there are three layers of eyes: sclera, choroid and retina. You can see the layers here, the sclera, choroid and retina. So basically, sclera is the outermost layer, white layer that surrounds the eye. And what does it do? It controls and it protects the eyeball, maintains the shape of eye and muscle attached to control the eye movement. तो basically sclera क्या करती है, protection का काम करती है और जो भी muscles इससे attached है जो कि eye movement में help करते हैं उनके shape को और eye के shape को maintain करने का काम करती है. तो the outermost layer is what? The sclera. Now talking about choroid, choroid is the only, you know, the middle layer that is made up of connective tissues and dense network of blood vessels. It contains blood vessels and its inner surface has blue, dark brown or black pigment cell. These prevent the reflection of light and thus the clarity of images maintained. So what does choroid basically do? It maintains the clarity of image, right? And talking about the retina, so what does retina do? Retina has many sensory cells, the rods and cones. We have discussed them earlier, right? And now what chambers of eye, we'll be discussing the chambers of eye. So there are basically two chambers, right? Liquids, the liquids are known as humor. Okay, liquids in eye is known as humors. Okay, so they give the shape to the eye and help to refract light rays. So where can you find these liquids? You can find it here, the circled one. So the anterior chamber, which is filled with aqueous humor, here behind the cornea and in front of lens, you can find the aqueous humor or the anterior chamber filled with aqueous humor. It is the anterior chamber which is filled with aqueous humor. Aqueous humor is basically named for, as it is, it contains 99% of water, right? And the next is the vitreous humor. Okay, there are two chambers, the anterior chambers and the vitreous body. Okay, an anterior chamber is filled with aqueous humor. Humor is basically a term for water, watery substance, fluid. Okay, and vitreous humor is behind the lens. Okay, here you can see this whole thing is vitreous humor. So there are two chambers and fluids of eyes. What? The aqueous humor and the vitreous humor, right? Now talking about the regulating amount of eye, regulating amount of eye, light means कि किस तरह से iris और pupil जो है वो function करते हैं light को regulate करने में. तो हमने ये पिछले video में देखा था कि आयरिस के पास दो ऐसे दो तरह के मसल्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल मसल्स और डायलेटरी मसल्स.
which help in making pupil small and increasing the diameter of pupil respectively. तो contractile muscles तो pupil को छोटा करेंगे और dilatory muscles pupil को बड़ा करेंगे. और ये muscles किससे connected होते हैं? ये muscles iris से connected होते हैं, right? तो it regulates the amount of light. So iris colored ring है और pupil black center hole है. क्या करता है? Open and closes to control the amount of light entering eye. तो iris क्या करता है? खुलता है और बंद होता है और कंट्रोल करता है लाइट को जो आईज में एंटर कर रही है. एनालॉजी हम पढ़े, यानी किस तरह से अगर हम देखेंगे तो किस तरह से ये नज़र आएगा, तो एक डायफ्राम की तरह नज़र आएगा. जिस तरह से हमारी बॉडी में डायफ्राम है, जो कि हम जब इनहेल और एक्सहेल करते हैं यानी रिस्पायर करते हैं, तो हमारा डायफ्राम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक्सपांड होता है. उसी तरह से आयरिस जो है वो आँखों का डायफ्राम है, कॉन्ट्रैक्ट होता है और एक्सपैंड करता है. प्यूपिल की बात करें तो प्यूपिल इज़ द ब्लैक सेंटर, द ब्लैक होल ऑफ आयरिस वेयर द लाइट एंटर्स एंड इट इज़ शोन एज एन एपर्चर. एपर्चर इज़ वॉट? अ होल. ओके, नाउ फोकसिंग लाइट रेज. So cornea, lens and ciliary muscles helps in focusing light rays. You can see cornea here, lens and the ciliary muscles. The ciliary muscles you can see here, right? These are the muscle which which allows the lens to contract and to be at proper place, right? The cornea, lens and ciliary muscles which controls the lens, of course, these three structures are responsible for focusing of light, right? The lens is here, you can see the lens, the bluish, this part is lens, right? So light rays from distant object. तो बहुत दूर से जो light rays आती है वो parallel आती है. आप first diagram में देख सकते हैं, they are coming parallel, right? तो और लाइट रेज जो क्लोज ऑब्जेक्ट्स यानी आपके आँखों के पास से जो ऑब्जेक्ट से लाइट आ रही है वो डाइवर्ज हो जाएगी, यानी लेंस पे आके वो क्या हो जाएगी? डाइवर्ज हो जाएगी, राइट? अब बात करें इस डायग्राम की, तो इस डायग्राम में आपको यहाँ पे दिखाया है कि लेंस का शेप किस तरह से चेंज होता है. तो मसल्स यहाँ पे आपको अच्छे से दिख रही है. These are ciliary muscles, right? These are what? Ciliary muscle. And this is the lens. This part is the lens. तो अगर हम बात करें डायग्राम ए की, तो the muscle change the shape of lens so you can focus on image at various distances. And position of muscle and shape of lens when focusing on nearby. तो जब आप नज़दीक की चीज़ों को देखेंगे तो muscles और जो लेंस है वो किस तरह से वो डायलेट एक तरह से एक्सपांड हो जाएगा, राइट? और दूर वाली ऑब्जेक्ट्स को आप देखेंगे तो जो मसल्स और लेंस है वो अपने डिफिनेट पोजीशन में रहेंगे. अब बात करते हैं इमेज प्रोडक्शन की, तो किस तरह से इमेज का प्रोडक्शन होता है. तो यहाँ पे आपको आई की बहुत अच्छी सी इमेज बताई है, जिसमें से आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो ध्यान में रखनी है, जैसे कि सीलियरी बॉडी जो हमारे काम की है, एंटीरियर चैम्बर मैंने आपको बताया था जो एक्वियस ह्यूमर से भरा है, कॉर्निया आपने पढ़ा है, प्यूपल आपने पढ़ा है, आयरिस आपने पढ़ा है, राइट? इधर स्क्लेरा पार्ट आपने पढ़ा है, स्क्लेरा, राइट? जोन्यूल्स जो पार्ट है वो मसल्स के बीच वाला पार्ट है. ऑफकोर्स यहाँ पे ऑप्टिक नर्व आप देख रहे हैं, ऑप्टिक डिस्क आप देख रहे हैं, फोविया सेंट्रल इज, और रेटिना की बात करेंगे हम आगे वाली स्लाइड में. रेटिना को आप थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं. तो दीज आर सम स्ट्रक्चर्स दैट हेल्प टू क्रिएट एन इमेज, टू प्रोड्यूस एन इमेज. वॉट आर दीज? दीज आर रेटिना, वेरी इंपॉर्टेंट, कंटेन्स रोड्स एंड कॉन्स, क्योंकि रेटिना के पास रोड्स और कॉन्स होते हैं, इसीलिए रेटिना बहुत इम्पॉर्टेंट फीचर प्ले करता है इमेज प्रोडक्शन में. ऑप्टिक नर्व, ऑफकोर्स हमने पढ़ा है ऑप्टिक नर्व के बारे में, ऑप्टिक डिस्क जहाँ से ये ऑप्टिक नर्व जो है ब्रेन तक जाती है, मैक्यूला ल्यूटिया, इट इज़ अ वेरी न्यू कॉन्सेप्ट फॉर यू, हम पढ़ेंगे कि क्या है, और फोविया सेंट्रलिस, इसके बारे में भी हम नेक्स्ट स्लाइड्स में पढ़ेंगे.
So moving to retina, at the back of the eye, it is situated at the back of eye, consists two types of light sensitive cells, जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं, जो कि rods और cones है, converts light signals into electrical signals. Retina का एक important काम ये भी है कि वो electrical signals बनाता है light signals से और उसे optic nerve के through brain तक पहुँचाता है. रोड्स एंड कोन्स की बात करें तो यहाँ पे आपको रोड्स एंड कोन्स की इमेज दिख रही है. रोड सेल्स जो है वो लाइट सेंसर्स होते हैं, यानी ब्राइट लाइट में काम करते हैं, मतलब लाइट सेंसर्स होते हैं फॉर रोड सेल्स जो होते हैं डिम लाइट में काम करते हैं, यूज्ड इन पेरिफेरल विजन्स, यानी साइड विजन्स को देखने के लिए काम में आता है. रिस्पॉन्सिबल फॉर नाइट विजन, डिटेक्ट्स ब्लैक वाइट एंड शेड्स ऑफ ग्रे. तो इस तरह से डिम लाइट में जो सेल्स काम आती है वो रोड सेल्स होती है, दीज आर लाइट सेंसर्स. कौन सेल्स जो होते हैं वो कलर्स डिटेक्ट करते हैं, ठीक है. देर आर 7 मिलियन और रोड सेल्स कितने हैं, 120 मिलियन. जैसे हमने डिस्कस किया था, रोड सेल्स हमारे आँखों में ज़्यादा मिलते हैं कंपेयर टू कौन सेल्स. इनकी जो कंसंट्रेशन होती है वो फोविया सेंट्रलिस पे होती है. हम बात करेंगे फोविया सेंट्रलिस क्या है. फंक्शंस बेस्ट इन ब्राइट लाइट, परसीव्स फाइन डिटेल्स. थ्री टाइप्स ऑफ कोन सेल्स, ईच सेंसिटिव टू वन ऑफ द थ्री प्राइमरी एडिटिव कलर्स. तो तीन तरह के कोन सेल्स भी तीन तरह के होते हैं, जो कि रेड ग्रीन और ब्लू कलर्स को अच्छे से देख सकते हैं, जो कि प्राइमरी कलर्स है ऑफकोर्स, राइट. तो आपको समझ में आया रोड सेल्स और कौन सेल्स के बारे में. रोड सेल्स जो एक्टिव होंगी डिम लाइट में एक्टिव होंगी, यानी जब हमारी हमारी आंखों को कुछ चीज़ डिम लाइट में देखनी है तो हमारे रोड सेल्स एक्टिव होंगे, और कौन सेल्स जो है वो कलर को देखने के लिए एक्टिव होंगी. यहाँ पे आपको रोड सेल्स और कौन सेल्स का यू नो डायग्रामेटिक टाइप दिखाया है. यहाँ पे जो ग्रे में आप देख रहे हैं इलोंगेटेड सेल्स, दीज आर रोड सेल्स. एंड कौन सेल्स जो पर्पल में देख रहे हैं वो है कोन सेल्स, दिस आर शेप ऑफ अ कोन, राइट. अब बात करते हैं मैक्यूला ल्यूटिया की, कि क्या है मैक्यूला ल्यूटिया. तो इसको येलो स्पॉट भी बोलते हैं, स्मॉल येलोइश एरिया ऑफ द रेटिना नियर द ऑप्टिक डिस्क. तो येलो स्पॉट जो है वो एक्सिस पे, ऑप्टिकल एक्सिस पे सिचुएटेड होता है, और दिस इज़ दैट प्लेस वेयर द मोस्ट क्लियर इमेज इज़ फॉर्म्ड. तो येलो स्पॉट पे सबसे क्लियर इमेज फॉर्म होती है, सबसे एक्यूट विजन प्रोवाइड होती है यहाँ से. और सेंसरी सेल्स और कौन सेल्स जो है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे मैक्यूला ल्यूटिया पे आपको मिलेंगे. मैक्यूला ल्यूटिया पे आपको सबसे ज़्यादा कौन सेल्स मिलेंगे, और कौन सेल्स ब्राइट कलर्स देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, हमने डिस्कस किया था. व्हेन द गेज इज़ फिक्स्ड ऑन एनी ऑब्जेक्ट, द सेंटर ऑफ मैक्यूला, द सेंटर ऑफ लेंस एंड द ऑब्जेक्ट आर इन स्ट्रेट लाइट. तो आप किसी एक चीज़ पे टकटकी लगा के देखते हैं, गेज करके देखते हैं, स्टेयर करके देखते हैं ना, तो उस वक्त जो मैक्यूला का सेंटर है, लेंस का सेंटर है, और जो ऑब्जेक्ट से लाइट आ रही है वो सारी स्ट्रेट लाइन में आएगी, राइट. अब बात करते हैं फोविया सेंट्रलिस की. तो फोविया सेंट्रलिस जो है वो इस मैक्यूला ल्यूटिया के एकदम बीचों बीच एक पॉइंट होता है, एक स्पॉट होता है, जिसको फोविया सेंट्रलिस बोलते हैं, सेंट्रल फोविया भी बोलते हैं. अ पिट इन द सेंटर ऑफ मैक्यूला ल्यूटिया. मैक्यूला ल्यूटिया का दूसरा नाम येलो स्पॉट भी है, मैं आपको बता दूं, और यहाँ पे सबसे क्लियर इमेज बनती है. फोविया सेंट्रलिस में कोई रोड सेल नहीं होता, सिर्फ कौन सेल्स मिलते हैं. अगर रिकॉल करना है तो कौन सेल्स जो है वो कलर से एसोसिएटेड है, और फाइन डिटेल, किसी भी चीज़ की फाइन डिटेल हम देखते हैं ना, शेड्स देखते हैं, वो कौन सेल्स की वजह से देखते हैं. यहाँ पे कोई भी ब्लड वेसल्स विजन के साथ इंटरफेयर नहीं करता है, और शार्प डिटेल यानी क्लियर इमेज जो होती है, जिसको हम बोलते हैं पोर्ट्रेट इमेज, वो यहाँ पे हमें मिलती है, जो कि फोविया सेंट्रलिस है. तो बेसिकली आपने देखा दो चीज़ें पढ़ी, मैक्यूला ल्यूटिया और फोविया सेंट्रलिस. मैक्यूला ल्यूटिया जो है सबसे ज़्यादा क्लियर इमेज बनाने वाला स्पॉट है, और यहाँ पे कौन सेल्स सबसे ज़्यादा मिलते हैं. रोड सेल्स होते हैं लेकिन कौन सेल्स बहुत मिलते हैं, राइट. बात करें हम फोविया सेंट्रलिस की, तो फोविया सेंट्रलिस बीचों बीच आपको दिखेगा कहाँ, किसके,
मैक्यूला ल्यूटिया यानी येलो स्पॉट के बीचों बीच आपको दिखेगा और यहाँ पे एक भी रोड सेल्स आपको नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं ऑप्टिक नर्व की। तो ऑप्टिक नर्व यहाँ पे बहुत कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम आपको मैंने दिखाया है, बट स्टिल आपको सिर्फ ध्यान में ये रखना है कि ऑप्टिक्स जो कि नर्व है वो ब्रेन और आई के बीच की कनेक्टिंग लिंक है। ब्रेन और आई के बीच की कनेक्टिंग लिंक है। नर्व सेल दैट ट्रांसमिट मैसेज फ्रॉम लाइट सेंसिटिव सेल इन रेटिना टू द ब्रेन, राइट। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑफ्थेलमोस्कोप की नज़र से येलो स्पॉट आप देख सकते हैं जो कि मैक्यूला ल्यूटिया का है। उस मैक्यूला ल्यूटिया के एकदम बीचों बीच आपको फोविया सेंट्रलिस मिलेगी जो कि यहाँ पे देखना अभी पॉसिबल नहीं है। ऑप्टिक डिस्क आप देख रहे हैं, एक डिस्क है, डिस्क लाइक स्ट्रक्चर जहाँ पे बहुत सारी नर्व्स मिल रही है। आर्टरीज एंड वेन्स आप देख रहे हैं। अब प्रोड्यूसिंग एन इमेज, द कन्वर्जिंग लेंस प्रोड्यूसेस एन इन्वर्टेड इमेज विद द ब्रेन इंटरप्रेट्स एज बीइंग अपराइट। तो मैंने ये आपको बताया कि हमारा जो लेंस है वो एक इन्वर्टेड इमेज दिखाएगा, मतलब प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, और उसे फिर ब्रेन जो है वो अपराइट पोजीशन में यानी वापस से इन्वर्ट करके देखेगा। यानी अगर कैंडल है तो कैंडल उल्टी इमेज फॉर्म होगी हमारी आई में और फिर उसे वापस से ब्रेन जो है वो सीधा करके देखेगा, राइट। तो सेल्स ऑन रेटिना ट्रिगर द नर्व इम्पल्स। किस तरह से एक इमेज प्रोड्यूस होती है, तो सबसे पहले जो रेटिना के सेल्स है वो एक नर्व इम्पल्स को बनाएंगे। ये नर्व इम्पल्स जो है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के थ्रू ऑप्टिक नर्व से होके ब्रेन तक पहुंचाई जाएगी, ठीक है। यहाँ पे एक आपको दिख रहा है लेंस से, प्यूपल से, कॉर्निया से जो लाइट एंटर हो रही है वो रेटिना पे जा रही है। रेटिना उसको चेंज करेगा किस में, नर्व इम्पल्स में। नर्व इम्पल्स में चेंज करते ही वो कहाँ जाएगी, ऑप्टिक नर्व के पास जाएगी और ऑप्टिक नर्व से सीधा ब्रेन तक, राइट। दिस इज़ द एनाटॉमी ऑफ और द वर्किंग ऑफ ह्यूमन आई। आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल। इफ़ एनी क्वेश्चन पर्सिस्ट यू कैन आस्क मी व्हेनेवर यू वांट टू। थैंक यू।